हेलो फ्रेंड्स, आज बनाने जा रहे हैं साबूदाने की भुजिया। साबूदाने भुजिया के लिए सबसे पहले हमें आलू को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। एक भगोनी में पानी चढ़ा लेना है। हल्का सा गुनगुना होने के बाद उसमें ये जो आलू के छोटे छोटे पीस है इसको हल्का सा बॉयल करना है। सिर्फ एक बॉयल करना है, इससे ज़्यादा नहीं बॉयल करना। अब हम आलू को देखिए धीरे धीरे बॉयल होता रहेगा। अभी तुरंत ही रखा है तो थोड़ा टाइम लगेगा, 2-4 मिनट का। देखिए एक बॉयल आ चुका है। बस हमें एक ही बॉयल जाना है। इसके बाद हमने इसको आलू को छान कर अलग कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे। मैंने मूंगफली का तेल डाला है। इसके बाद तेल को गर्म हो जाने के बाद इसमें मूंगफली को फ्राई करेंगे। मूंगफली डालकर अब इसमें फ्राई कर रहे हैं। मूंगफली को फ्राई करना है। इसके बाद इसको निकाल कर दरदरा पीसना है। तो मूंगफली को फ्राई कर रहे हैं। साबूदाने की बहुत ही टेस्टी स्नैक्स रेसिपी है। आप ट्राई करिए और फिर हमें बताइए कि कैसा लगा इसका टेस्ट, और आप घर में बनाइए ज़रूर। देखिए हो गया। अब इसे हमें निकाल लेना है। देखिए हमने निकाल लिया है। सेम इसी में हमने जो आलू को बॉईल कर लिया है उसको हमें फ्राई करना है। आलू को हम लगातार ऐसे चलाते रहेंगे, थोड़ी देर फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के बाद ये थोड़ा सा क्रिस्पीनेस हो जाएगा। ये अगर गोल्डन ब्राउन तक हमें फ्राई करना है आलू को। देखिए अभी हम फ्राई कर रहे हैं। थोड़ा सा 5 मिनट तक लगेगा आलू को फ्राई करने में। ऐसे धीरे में आंच में करना है ना, इसलिए। देखिए हो चुका है। अब इसके बाद इसको हम निकाल लेंगे। आलू फ्राई होने के बाद ये अभी थोड़ी कमी रह गई है, तो अभी थोड़ी देर हम और कर लेते हैं इसको। आप इस रेसिपी को बनाइए, हमें ज़रूर बताइए कि इसका टेस्ट कैसा लगा। देखिए साबूदाना को हमने भिगो लिया। देखिए हमें ऐसे चेक कर लेना, मतलब साबूदाना हमारा अच्छी तरीके से भीग चुका है। साबूदाना बनाने के लिए साबूदाना कम से कम 2 घंटे पहले भिगोइए। जितना साबूदाना है उतना ही पानी, बस हल्का सा कम। अगर 1 कप साबूदाना है तो 1 कप से थोड़ा सा कम पानी में उसको 2 घंटे के लिए भिगो दें। देखिए आलू हमारा हो गया, उसको हम निकाल लेंगे। सारे आलू को हमने ऐसे करके निकाल लिया। अब हमने जीरा लिया है, जीरा को भून लिया और इसमें जीरा डाल दिया। हरी मिर्च को लेकर काट लेंगे, उसको डाल देंगे। हरी मिर्च डाल दिया है। थोड़ी उसको फ्राई करेंगे हरी मिर्च को। फिर इसमें अदरक डालेंगे। मैंने फास्ट के लिए बनाया है। अगर आप फास्ट फूड नहीं बना रहे हैं तो प्याज वगैरह भी डाल सकते हैं। अदरक डाल दिया कूट कर। अब इसमें हमें कड़ी पत्ता भी डालने से टेस्ट और अच्छा आएगा। देखिए नीचे अब हमने इसमें से कड़ी पत्ता डाल दिया। कड़ी पत्ता को डाल के मैं फ्राई कर लेना थोड़ी देर। कड़ी पत्ता से टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो ज़रूर डालिए, नहीं है तो स्किप कर दीजिए। है तो ज़रूर डालिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आता है कड़ी पत्ते से। मैं तो नमकीन में भी डालती हूँ, उसमें टमाटर डाल दीजिए काट कर। अब इन तीनों चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लीजिए। इसके बाद हमने इसमें थोड़ा सा नमक डाला, सेंधा नमक व्रत में खाने वाला होता है, डाल दिया है। इसे हमें फ्राई कर लेना है। इसे डालने से टमाटर अच्छी तरीके से पक जाता है। आप इस चीज़ को ट्राई करिए। आप सब्ज़ी में भी कर सकते हैं। टमाटर के साथ ही नमक को डालने से टमाटर अच्छी तरीके से पक जाता है। अब इसके बाद हमें इसमें आलू जो फ्राई किया वो डाल देना है। उसको डालने के बाद लगभग हमें 5 मिनट तक फ्राई करना है। देखिए देखने से यम्मी लग रहा है ना। अभी बना नहीं पूरा, लेकिन फिर भी बहुत टेस्टी लग रहा है। जब आप खाएंगे तब तो बहुत। अब इसके बाद हमने इसको ढक दिया है 5 मिनट के लिए। फिर इसके बाद
अब 5 मिनट हो गया है। इसके बाद अब हम इसको ओपन कर लेंगे, खोल लेंगे। उसके बाद फिर इसमें जो साबूदानी है ना, अब हम उसको डालने के लिए चला लें। चलाने के बाद इसमें साबूदाना डालें। आलू वैसे हमारी पक चुकी है, आप चेक कर लें साइड में करके देखिए, मैं चेक कर लिया, मतलब आलू हमारी पक चुकी है। अब हम इसमें साबूदाना को डाल देना है। साबूदाना में पहले नहीं, इस स्टेज पे डालना है। साबूदाना डालने के बाद सिर्फ 5 मिनट से ज़्यादा नहीं पकाया जाता है, क्योंकि हम साबूदाने की भुजिया बना रहे हैं, बहुत टेस्टी बनती है। गाइस इसको आप ज़रूर बनाइएगा। अब 5 मिनट बाद इसको ऐसे ढक के आप रख दीजिए। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बहुत अच्छी रेसिपी मिलेगी, नई तरीके से मिलेगी। इस तरह आप बनाइए, यकीन मानिए बहुत टेस्टी होगा। ठीक है, अब इसमें मूंगफली जो हमने क्रश किया था वो डाल दिया है। मूंगफली डालने के बाद इसको 1-2 बार फ्राई मतलब चला लेंगे। गैस का जो एकदम स्लो करेंगे, मीडियम से ज़्यादा नहीं, मीडियम टू स्लो, एकदम स्लो होगा। उसके बाद इसको फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा और 2 मिनट के लिए। अब हमारी साबूदाने की भुजिया एकदम बढ़िया से तैयार है। टेस्ट अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए, लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए।